नाउ स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टॉपिक इज हार्ट। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कितने डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिज्म हैं और उनमें कितने चैम्बर हार्ट हैं, नंबर ऑफ चैम्बर्स। अगर आपने एनिमल किंगडम के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा है तो आप जानते हो कि एनिमल किंगडम फर्दर उसके अंदर कुछ फाइलम्स होते हैं, ठीक है। और जैसे कि आपका ये वाला फाइलम होता है कॉर्डेटा, और कॉर्डेटा में फिर वर्टिब्रेट्स होते हैं। वर्टिब्रेट्स को फिर 5 क्लासेस में बांटा जाता है। तो उन्हीं 5 क्लासेस वाले ऑर्गेनिजम्स की मैं बात कर रही हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो पहली क्लास है, सबसे पहली है पाइसेस। पाइसेस में क्या है, सारी फिशेस कवर होती है। तो इसके अंदर होता है 2 चैम्बर्ड हार्ट, 2 चैम्बर्ड हार्ट। इसमें 2 चैम्बर होते हैं, ठीक है। 2 मतलब कुछ इस तरीके से, आर्टरियम वेंट्रिकल, एक आर्टरियम एक वेंट्रिकल। नंबर 2 रेप्टाइल। रेप्टाइल्स जो होते हैं इनके अंदर होता है 3 चैम्बर्ड हार्ट, 3 चैम्बर्ड हार्ट। ये 3 चैम्बर्ड किस हिसाब से होते हैं, ये होते हैं एक ऑरिकल होता है और नीचे 2 वेंट्रिकल्स होते हैं, एक ऑरिकल और नीचे 2 वेंट्रिकल्स। 3 नेक्स्ट होता है एम्फीबियन। एम्फीबियंस के में होते हैं 3 चैम्बर्ड हार्ट, 3 चैम्बर्ड हार्ट। बट यहाँ पर एक एक्सेप्शन आपने पढ़ना है, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल, एक्सेप्ट क्रोकोडाइल जिसमें होते हैं 4 चैम्बर्ड हार्ट, उसमें 4 चैम्बर्ड का होता है। तो क्रोकोडाइल को आपको याद रखना है। बाकी एम्फीबियंस में भी होते हैं 3 चैम्बर्ड हार्ट, तो कुछ ऐसा ही होगा। देन उसके बाद आते हैं मैमल्स, उसमें होता है 4 चैम्बर्ड हार्ट, जिसमें हम लोग भी आते हैं, ह्यूमंस भी मैमल्स में आते हैं। तो 4 चैम्बर्ड हार्ट में इसमें क्या होता है, 2 आर्टरियम होते हैं और 2 वेंट्रिकल होते हैं, 2 ऊपर 2 नीचे। तो यहाँ पर ये जो आर्टरियम्स होते हैं इनको फिर हम लेफ्ट आर्टरियम, राइट आर्टरियम, ऐसे लेफ्ट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल, ऐसे हम लेफ्ट राइट पोजीशन के अकॉर्डिंग डिफाइन करते हैं। देन लास्ट जो हमारा क्लास है दैट इज एव्स। इसमें बर्ड्स आते हैं, सारे बर्ड्स, उनके अंदर भी होता है 4 चैम्बर्ड हार्ट, 4 चैम्बर्ड हार्ट। तो ठीक है, तो यहाँ पे 4 चैम्बर्ड आपको दिख रहा है, जैसे कि ये मैंने बनाया सेम ऐसा ही यहाँ पर भी होगा। पाइसेस में फिशेस आ जाती हैं। तो अगर इनमें ब्लड जाता है तो देखो 1 टाइम ब्लड एंटर कर रहा है और देन वेंट्रिकल से बाहर जा रहा है। तो प्यूरिफाइड ब्लड इसमें नहीं आ रहा है बेसिकली, तो वो फिर फिल्ट्रेशन के लिए बाकी उसका गिल्स में चला जाएगा फिल्ट्रेशन के लिए। बट हमारे केस में क्या होता है, डबल सर्कुलेशन होता है। यहाँ पर सिंगल सर्कुलेशन हो रहा है, ठीक है, सिंगल टाइम एक 1 सर्कुलेशन ही चल रहा है, यहाँ पर डबल सर्कुलेशन हो रहा है। अब डबल सर्कुलेशन क्या है मैं आपको बताऊँ, ओके। नेक्स्ट आवाज, अब देखिए हम ह्यूमन हार्ट के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। नाउ आवर टॉपिक इज ह्यूमन हार्ट। ह्यूमन हार्ट मैंने आपको बता दिया 4 चैम्बर्ड हार्ट होता है। तो अगर मैं इसको थोड़ा सा ड्रॉ करके आपको बताने की कोशिश करूँ तो सपोज
चार्ट बनाने की कोशिश करिए। तो अगर आप इसको ध्यान से देखें तो इसको देखना कैसे है, इसको देखना ऐसे है कि वो पर्सन आपकी तरफ फेस करके है, मतलब जो अगर आप डायग्राम में देख रहे हो तो उसका फेस आपकी तरफ है, तो उसका जो राइट होगा जैसे कि लाइक दिस, उसका राइट, अपना राइट नहीं देखना, तो उसका राइट साइड क्या होगा, दैट इज राइट आर्टरी। ये अपर पोर्शन बोलेंगे राइट आर्टरी, नीचे वाले को राइट वेंट्रिकल। तो अपर वाले दोनों जो पार्ट्स होते हैं, चैम्बर्स होते हैं, उन्हें आर्ट्रियम बोलते हैं या ऑरिकल भी बोलते हैं, आर्ट्रियम। अगर ये राइट साइड है तो इसको बोलेंगे राइट आर्ट्रियम, अगर ये लेफ्ट साइड है तो इसको बोलेंगे लेफ्ट आर्ट्रियम। ठीक है, तो राइट और लेफ्ट का आप ध्यान रखेंगे, लेफ्ट आर्ट्रियम। नीचे वाले जो दो चैम्बर्स होते हैं उनको हम बोलते हैं वेंट्रिकल्स, तो इस वाले को हम बोलेंगे राइट वेंट्रिकल, इसे हम बोलेंगे लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, तो 4 चैम्बर हार्ट हो गया हमारा। उसके बाद ये सेपरेटेड है, देखो यहाँ पर ये दोनों सेपरेटेड है, ये दोनों चैम्बर्स भी सेपरेटेड है, तो यहाँ पे सेपरेशन के लिए भी यहाँ पे मसल्स होती हैं, कुछ वॉल्व्स प्रेजेंट होते हैं। तो अगर हम आर्टरियम और वेंट्रिकल का सेपरेशन देखें तो यहाँ पर वाल्व प्रेजेंट है, जैसे मैंने आपको ब्लड वेसल्स में बताया था कि वाल्व्स प्रेजेंट होती है बैक फ्लो रोकने के लिए, तो ये भी जो वाल्व्स प्रेजेंट है ये भी बैक फ्लो रोकेगी कि एक बार ब्लड नीचे आ गया तो वो ऊपर वापस नहीं जाएगी। सिमिलरली यहाँ पे भी ब्लड एक बार नीचे को ड्रेन हो गया तो वो ऊपर की तरफ बैक फ्लो ना करे। ठीक है, तो वो इस तरीके से शट हो जाते हैं, जब नीचे से प्रेशर आता है ऊपर की तरफ तो ये ऐसे बंद जाता है, ओपन ही वन साइडेड होते हैं। तो सिमिलरली यहाँ पे जो वाल्व प्रेजेंट है ये 3 वाल्व्स के प्रेजेंट होते हैं, 3 वाल्व होती है इसमें, तो इसको हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व। और जो यहाँ पे वाल्व प्रेजेंट है लेफ्ट साइड में, लेफ्ट चैम्बर को जो डिवाइड करना है इसको बोलते हैं बाइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड वाल्व। और इसी को हम बोलते हैं मिट्रल वाल्व, ये इसका एक और नाम है मिट्रल वाल्व। ठीक है, ये तो मैंने इसके वाल्व के बारे में बता दिया। यहाँ पे भी इसके डिवीजन होते हैं। ठीक है, इनको वेंट्रिकुलर सेप्टम कह देते हैं। हालांकि इतना आपको डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ वाल्व तक पढ़ें काफ़ी है। अब देखो यहाँ पे कुछ ट्यूब्स आ रही हैं। ठीक है, यहाँ पे भी दिख रही है आपको, यहाँ पे भी दिख रही है, ये ट्यूब्स भी दिख रही हैं आपको 2, कुछ निकलती हुई जा रही है, कुछ ऐसे पीछे से भी आ रही है। तो ये जो ट्यूब है ये क्या कर रही है, ये इम्प्योर ब्लड लेकर आ रही है, CO2 रिच ब्लड, ये भी CO2 रिच ब्लड लेकर आ रही है, बट ये अपर बॉडी पार्ट से लेकर आ रही है। मतलब हमारा हार्ट अगर इधर है, इस साइड है, तो अपर बॉडी पार्ट से जितना भी इम्प्योर ब्लड है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, उसको लाने का काम ये कर रही है। और यहाँ पे अगर हार्ट है और तो नीचे से लोअर बॉडी पार्ट से जितना भी इम्प्योर ब्लड आ रहा है वो ये काम कर रही है। तो इन दोनों को ही अलग अलग नाम से हम बोलते हैं। इसको बोलते हैं सुपीरियर, क्योंकि अपर बॉडी पार्ट से आ रही, सुपीरियर वीना कावा, सुपीरियर वीना कावा, and because it is coming from lower body part, so this tube is called inferior vena cava, inferior vena cava। और ये कुछ नहीं है, ये वेन्स ही होती हैं, वेन्स ही जब हार्ट में एंट्री ले रही होती है उनका नाम वीना कावा बोलते हैं। ये वेन्स के लिए ही अलग टर्म है। अब फाइनली ये दोनों मर्ज करके एक बनती हुई नजर आ रही है, तो यहाँ से अब एक हो गई है। इस पॉइंट पर इसको बोलते हैं वीना कावा, मतलब इस ट्यूब को एंट्री पॉइंट पे ही बोलेंगे वीना कावा। तो ये एक मेजर वेन हो गई जो एंट्री ले रही है हार्ट के अंदर। ठीक है, अब फाइनली अगर हम बात करें अब तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया राइट आर्टरी में, यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से आएगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, याद रखेंगे आप, यहाँ से आएगा ऑक्सीजनेटेड ब्लड। कहाँ से आ रहा है, ये लंग्स से आ रहा होगा, ये आ रहा है लंग्स। ठीक है, जितने भी लंग दो लंग्स होते हैं तो दोनों लंग से यहाँ से प्यूरिफाई होके ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, O2 रिच ब्लड, और वो एंट्री ले रहा है लेफ्ट आर्टरी में। तो इन ये जो ब्लड वेसल्स आपको दिख रही है, ये जो वेसल जो आपको ट्यूब्स दिख रही है मेजरली, तो इनको हम बोल रहे हैं पल्मनरी वेन। यही है वो पल्मनरी वेन जो आपने ब्लड वेसल में पढ़ा था। तो ये पल्मनरी वेन है जिससे ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है। कहाँ से आ रहा है, लंग्स से आ रहा है। तो ला रही है ब्लड, उसे क्या बोलते हैं, वेन, क्योंकि ये लंग्स से ला रही है तो पल्मनरी वेन।
बट इसमें ब्लड कैसा है, ऑक्सीजनेटेड। बाकी वेन्स में ब्लड कैसा होता है, डीऑक्सीजनेटेड, इम्प्योर ब्लड। देखो यहाँ पे भी वेन है, यानी आपने समझ लिया दोनों साइड से वेन ही एंटर कर रही है, बट वहां से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है। नाउ फाइनली दोनों एक टाइम पे फिल हो गए, ठीक है, ये फिल हो जाएंगे। देन इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, इनकी जो ऊपर के जो चैम्बर है कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। नाउ ब्लड विल ड्रेन इनटू द वेंट्रिकल्स, रेस्पेक्टिव वेंट्रिकल्स, ठीक है। नाउ ब्लड फ्रॉम हेयर, CO2 rich blood from here and oxygen rich blood from here will go downward, इधर ऐसे नीचे ये एंट्री करेगा, ठीक है। यहाँ पे CO2 rich blood आ गया, यहाँ पे oxygen rich blood आ गया। नाउ फाइनली क्या होगा, अब वेंट्रिकल्स फिल होंगे, देन आर्टरियम कॉन्ट्रैक्ट हुए, वो एम्प्टी हुए, वाल्व्स ओपन हुए, ट्राइकस्पिड वाल्व ओपन हुए, बाइकस्पिड वाल्व ओपन हुए, सारा ब्लड कहाँ है, वेंट्रिकल्स के अंदर। वेंट्रिकल्स अब फिल होंगे, थोड़ा टाइम, कुछ समय लगेगा, बहुत थोड़ा समय, और वो वेंट्रिकल्स फिल होने के बाद नाउ फिर उनमें कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगी। जब अब ये कॉन्ट्रैक्ट जब करेंगे तो अब ऊपर की तरफ ब्लड नहीं जाएगा, यही रोल है बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड का। अब वो अभी जो ओपन स्टेज में थे अब वो क्लोज हो जाएंगे, ये क्लोज हो जाएंगे, और आर्टरियम जो अभी तक कॉन्ट्रैक्ट फेज में थे वो रिलैक्स हो जाएंगे। रिलैक्स होने से क्या होगा, दोबारा से इनके अंदर फिल होगा ब्लड दोनों साइड से, ठीक है। तो नीचे कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, ऊपर रिलैक्सेशन स्टार्ट होगा। बट यहाँ से जब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है तो ब्लड किधर जाएगा, यहाँ पर ब्लड जाएगा, ऑक्सीजन रिच ब्लड जाएगा इस वाली ट्यूब में, इस वेसल में, इसका नाम क्या भी बताते हैं। और कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड जाएगा इधर, इस वाली ट्यूब में। ये जो ट्यूब है, ये जो ऊपर की तरफ जा रही है, इससे इधर और इधर कैसा ब्लड गया, ये CO2 रिच ब्लड। और ये जो ऑक्सीजन रिच ब्लड है देखो कि इस ट्यूब में गया, फिर ये गया ऊपर, और ये इधर हार्ट के पीछे से होते हुए नीचे। तो ये जो ब्लड वेसल है, ये जो यहाँ पर आपको ट्यूब नजर आ रही है, इसको हम बोलते हैं पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी, यही है वो आर्टरी जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर किधर जा रही है, देखो लंग्स की तरफ। तो यहाँ पे भी लंग होगा, सपोज राइट लंग लेफ्ट लंग ना, दोनों लंग्स होते हैं, उनसे फिर ब्लड लेकर कौन आ रहा है, पल्मोनरी वेन। फिर वो ब्लड गया वेंट्रिकल्स के अंदर, लेफ्ट वेंट्रिकल्स के अंदर। ऑक्सीजन रिच ब्लड कहाँ जा रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन वाला है ना, प्यूरिफाई हो गया, लंग्स ने क्या करा, प्यूरिफिकेशन, प्यूरिफाइड ब्लड आया आर्टरियम में, लेफ्ट आर्टरियम, देन लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल से फिर वो गया है ये। तो इसको बोलते हैं, ये वाली जो वेसल है इसको हम बोलते हैं आयोटा, इसको बोलते हैं आयोटा, ठीक है। तो ये गया हमारे अपर बॉडी पार्ट में, हार्ट इधर है, तो ऊपर बॉडी पार्ट में सारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ गया। और ये पीछे से जो जा रहा है, ये नीचे हमारे लोअर बॉडी पार्ट में ब्लड जाएगा, लोअर बॉडी पार्ट्स ये लेके जाएगी, ये वाली आयोटा, ठीक है। तो आयोटा यहाँ पे डिवाइड हो रही है, एक ऊपर की तरफ चली गई, एक हार्ट के पीछे से होते हुए हमारे लोअर बॉडी पार्ट में ब्लड ले जा रही है। कैसा ब्लड ले जा रही है, ऑक्सीजनेटेड, क्योंकि आपने देखा था ना, यहाँ पे बताया था मैंने, जब लोअर बॉडी पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, अपर बॉडी पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, तो उसको प्यूरिफाइड ब्लड भी तो भेजेंगे ना, तो वो इस तरीके से चल रहा है, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस है, एक बार और बता रही हूँ मैं आपको। सेम टाइम पर दोनों आर्टरियम फिल हो गया, यहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड देन एंटर इनटू द राइट वेंट्रिकल, ठीक है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल विल एंटर इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल, सॉरी लेफ्ट आर्टरियम टू लेफ्ट वेंट्रिकल। देन ये पूरा फिल होंगे, कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये वाल्व्स बंद हो जाएंगे, ये बंद होंगे अच्छे से, एंड देन ब्लड विल गो टुवर्ड्स दी रेस्पेक्टिव वेसल्स। ये वाली में जाएगा पल्मोनरी आर्टरी, लंग्स की तरफ प्यूरिफाई होगा, ये वाला जाएगा आयोटा में, प्यूरिफाइड ब्लड को पहुंचाएगा। प्यूरिफाइड ब्लड फिर ऐसे ही घूम के आ रहा है वापस, ठीक है ना। तो ये जो बताया, तो बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व्स जब ये ओपन है एंड देन क्लोज हो रहे हैं, तो इनकी कुछ आवाज़ होती है, ठीक है। एक तो ये जो वाल्व्स बंद होती है इनकी आवाज़ होती है, कुछ वाल्व यहाँ पे भी लगे होते हैं इनके अंदर, ठीक है। यहाँ पर भी वाल्व्स प्रेजेंट होते हैं, उन्हें बोलते हैं सेमी लूनार वाल्व्स। नाम याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस याद रखो कहाँ पे होते हैं। एक तो यहाँ होते हैं इन दोनों के बीच में, आर्टरियम एंड वेंट्रिकल्स के बीच में एक वाल्व प्रेजेंट होते हैं इन ट्यूब्स के अंदर, पल्मोनरी आर्टरी एंड आयोटा के अंदर। ये जब ओपन एंड क्लोज होते हैं तो इन्हीं की आवाज़ आती है लब डब साउंड।
और वही हमारी हार्ट बीट होती है जो हमें सुनाई देती है, जो हमें धक धक सुनाई देती है ना, एक्चुअली हम सुनते हैं, तो वही लब डब साउंड होता है। उसका टर्म क्या जा रहा है? लब डब। दैट टर्म इज लब एंड डब। तो दिस इज आवर हार्ट साउंड, ठीक है। लब डब, लब डब, तो वो धक धक नहीं होता, वो लब डब ऐसा होता है, ठीक है। तो वो इनकी जो वाल्स की ओपनिंग एंड क्लोजिंग होती है, ओपन जैसे क्लोज होगा, देन ओपन, देन क्लोज। वैसे तो क्लोजिंग की आवाज होती है, ओपनिंग की आवाज नहीं होती। एक बार जब ये क्लोज होते हैं उसकी आवाज आती है, फिर एक बार जब ये क्लोज होते हैं उसकी आवाज आती है। तो मेनली वो क्लोजिंग की आवाज है। दो आवाजें होंगी, एक बार ये दोनों बंद होंगे, एक बार ये दोनों वाल्व बंद होंगे, तो ये लब डब साउंड होती है, ठीक है। अब एक बार इसका पाथवे फिर से मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे कि ब्लड कैसे कैसे मूव कर रहा है। तो सपोज यहाँ पे हमारी बॉडी है, ठीक है। बॉडी से हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, CO2 रिच ब्लड। कौन लेकर आ रहा होगा? इन्हें वेन्स लेकर आ रही होंगी, ठीक है। फिर फाइनली वेन्स ने एंट्री करी, किस कौन से चैम्बर में एंटर कर रहा है? राइट आर्टरियम। राइट आर्टरियम को RA से डिफाइन कर रही हूँ, राइट आर्टरियम। राइट आर्टरियम से फिर ब्लड देखो कहाँ जा रहा है? राइट वेंट्रिकल में, राइट वेंट्रिकल RV। इन दोनों के बीच में एक वाल्व लगी हुई है जिसका नाम है ट्राइकस्पिड वाल्व, ट्राइकस्पिड वाल्व। तो ये वाल्व मैं बताना चाह रही हूँ, इन दोनों के बीच में ये वाल्व है। राइट वेंट्रिकल से फिर ब्लड जा रहा है पल्मोनरी आर्टरी में, पल्मोनरी, अच्छा इसका नाम पल्मोनरी आर्टरी बोलेंगे, ट्यूब का नाम पल्मोनरी आर्टरी बोलेंगे। पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड कहाँ जा रहा है? पल्मोनरी आर्टरी से फाइनली ब्लड एंटर कर रहा है लंग्स के अंदर। तो सपोज दिस इज लंग, ठीक है, लंग्स है। इसी में लेफ्ट और राइट दोनों आप अज्यूम कर लो। फाइनली यहाँ पे कैसा ब्लड आ गया? CO2 रिच ब्लड। अब यहीं पर प्यूरिफिकेशन का प्रोसेस होगा। वो कैसे होगा? यहीं पर हमने इनहेलेशन कर ली, सपोज इनहेलेशन, या यहाँ पे करते हैं इनहेलेशन। तो ऑक्सीजन जो आई वो एंटर कर गई यहाँ पे, और जो CO2 है वो एक्सलेशन के प्रोसेस से बाहर हो गई। तो ये एल्वेलाई से हो रहा होगा ना, मैंने आपको बताया था। तो ये CO2 जो है बाहर हो गई, ऐसे CO2 बाहर हो गई और ऑक्सीजन अंदर आ गई। तो ये हमारा रेस्पिरेशन का जो पार्ट है वो याद करो, ये उसकी वजह से हो रहा है। तो प्यूरिफिकेशन ये हो रहा है एल्वेलाई के अंदर, रिमेंबर एल्वेलाई आपको बताया था। तो ये सारा पार्ट हो रहा है। फाइनली ऑक्सीजन ने एंट्री ले लिया, CO2 बाहर निकल गई है, ऑक्सीजन आ चुकी है, ठीक है। ऑक्सीजन को अब कौन कैरी करके लेके जा रहा है? लंग्स से, लंग से लेकर जा रही, जो भी लेकर जा रही है ब्लड को, उन्हें हम वेन्स कहते हैं। लेकिन क्योंकि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी कर रही है तो उसको बोलेंगे पल्मोनरी वेन। ये कैसा ब्लड कैरी कर रही है? ऑक्सीजनेटेड। यहाँ पे देखो सारा कैसा था? CO2 रिच ब्लड था, ये सारा CO2 रिच ब्लड है, ठीक है, CO2 रिच ब्लड। बट यहाँ पर ऑक्सीजन रिच ब्लड आ रहा है, तो इस वेसल का नाम बोलेंगे हम पल्मोनरी वेन। दिस इज कॉल्ड पल्मोनरी वेन। इसने कहाँ पर एंट्री ली? कौन से चैम्बर में एंट्री लेगा? ये लेगा लेफ्ट आर्टरियम में, लेफ्ट आर्टरियम में यहाँ पे एंट्री ली। देन उसके बाद नेक्स्ट चैम्बर क्या आएगा हमारा? इसको थोड़ा सा मैं इधर कर देती हूँ, ठीक है, लेफ्ट आर्टरियम में एंट्री ली। देन नेक्स्ट चैम्बर हमारा आएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल और लेफ्ट आर्टरियम के बीच में मैंने आपको बताया था वाल्व प्रेजेंट होगी जिसका नाम है बाइकस्पिड वाल्व, बाइकस्पिड वाल्व। ये वाले वाल्व की बात हो रही है। देन लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड कहाँ जा रहा है? आयोटा के अंदर। फाइनली वो आर्टरी का ही मॉडिफाइड वो कह सकते हो आप वेसल है, तो उसी को आप आयोटा कह रहे हो, और आयोटा ही डिवाइड हो जाती है बॉडीज में फर्दर आर्टरीज में, ठीक है। यहाँ पर इसको फाइनली कह सकते हैं कि ये ब्लड जो लेकर आ रही है वीना कावा लेकर आ रही थी, ठीक है, और वहाँ से बॉडी से लेकर आई है वेन्स, और वेन्स ही मॉडिफाई होगी वीना कावा में। वीना कावा से राइट आर्टरियम, देन राइट वेंट्रिकल, देन पल्मोनरी आर्टरी लेकर जा रही है लंग्स के अंदर, लंग्स से पल्मोनरी वेन लेके जा रही है लेफ्ट आर्टरियम में, ठीक है। लेफ्ट आर्टरियम से लेफ्ट वेंट्रिकल, दोनों के बीच में बाइकस्पिड वाल्व है। लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा से होते हुए आर्टरी, आर्टरीज में डिवाइड हो। अब कुछ अपर बॉडी पार्ट में ले जाएंगे ब्लड, कुछ जो है लोअर बॉडी पार्ट में।
तो यहाँ से फाइनली ऑक्सीजन रिच ब्लड आएगा और यहाँ से CO2 रिच ब्लड। तो यहीं पर इनके बीच में ऑर्गन्स, बॉडी में अब ऑर्गन्स होंगे, टिश्यूज होंगे, है ना। तो वहीं पर हमारी रिमेंबर कैपिलरीज भी प्रेजेंट होंगी, आपको मैंने बताया कैपिलरीज। तो ये तो वेन्स हो गई, ये आर्टरीज हो गई, कैपिलरीज हमारी बॉडी के अंदर ही है, ऑर्गन्स में, टिश्यूज में। तो ये जो मैंने आपको बना के दिखाया है, व्हाट इज दिस कॉल्ड? दिस इज कॉल्ड पाथवे। दिस इज कॉल्ड पाथवे ऑफ ब्लड। ब्लड कैसे कैसे कहाँ कहाँ से होके जा रहा है, एंड दिस इज द डायग्राम ऑफ ह्यूमन हार्ट। तो ये टॉपिक भी आपका हो चुका है, ठीक है। मैंने आपको हार्ट साउंड बता दिया। अब क्या होता है, ब्लड प्रेशर को नापने के लिए भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, ठीक है। ब्लड प्रेशर को नापने के लिए जैसे साइक्लोमैनोमीटर होता है, ये आपके बुक में दिया हुआ है, उसको पढ़ लेंगे आप। बीपी हमारा कितना होना चाहिए, ब्लड प्रेशर। तो ब्लड प्रेशर जो हम नापते हैं वो होता है 120, सॉरी हाँ 120/80 mmHg, ठीक है, इतना होना चाहिए। तो अब पर ये हमारा हाई वाला प्रेशर जा रहा है और ये लो वाला प्रेशर जा रहा है, ठीक है। हाई हमारा 120 तक जाना चाहिए, इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था डबल सर्कुलेशन। अब डबल सर्कुलेशन अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर वन टाइम जो है एंट्री ली ब्लड में, फिर वो यहाँ आया राइट वेंट्रिकल में, देन वो बाहर निकल गया, देखो पल्मोनरी आर्टरी से लंग्स में चला गया, प्यूरिफाई हुआ, दोबारा उसने एंट्री ली, ठीक है, दोबारा उसने एंट्री ली लंग्स से होते हुए और लेफ्ट वेंट्रिकल से। तो यहाँ पे दो सर्कुलेशन चल रहे हैं, एक तो सर्कुलेशन है जो लंग्स के थ्रू चल रहा है और एक जो हमारी बॉडी के साथ कोऑर्डिनेट कर रहा है। तो यहाँ पे 2 सर्कुलेशंस हो गए, एक हमारा लंग्स के साथ है जिसको बोल रहे हैं पल्मोनरी सर्कुलेशन, दूसरा सर्कुलेशन है बॉडी पार्ट्स के साथ, ठीक है, रेस्ट ऑफ द बॉडी पार्ट में जो ब्लड फ्लो रहा है उसको बोल रहे हैं सिस्टमिक सर्कुलेशन। तो क्योंकि दो सर्कुलेशन होते हैं तो इसको हम बोलेंगे डबल सर्कुलेशन, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारी डबल सर्कुलेशन का क्या मतलब है, डबल सर्कुलेशन, एक तो हमारा सर्कुलेशन है पल्मोनरी सर्कुलेशन और एक है सिस्टमिक, ठीक है। तो पल्मोनरी क्या हो रहा है, लंग्स के थ्रू हो रहा है, लंग्स में जैसे कि हार्ट से लंग्स की तरफ जो ब्लड जा रहा है, हार्ट से लंग्स की तरफ जो ब्लड जा रहा है, या लंग्स से जो फिर हार्ट की तरफ आ रहा है, ये वाला सर्कुलेशन। और ये जो हमारे बॉडी के साथ मेंटेन है उसे सिस्टमिक सर्कुलेशन कह रहे हैं, मतलब हार्ट से बॉडी में जा रहा है और बॉडी से फिर हार्ट में आ रहा है, ये जो सर्कुलेशन। तो ये दो बार ये चीजें चल रही हैं, ठीक है, 2 सर्कुलेशन चल रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं डबल सर्कुलेशन, ठीक है। ये पॉइंट हो गया। देन आपको मैंने बीपी का बता दिया है, बीपी इज 120/80। तो इसका क्या मतलब है, हमारे जो आर्टरी में, जब आर्टरी के अंदर जो वो प्रेशर है, जब वो कंट्रैक्ट कर रही है, ऐसे कह सकते हो कि जब ये वेंट्रिकल्स जब कंट्रैक्ट कर रहे हैं, कंट्रैक्शन के लिए शब्द यूज होता है सिस्टोल, ठीक है। यहाँ पे मैं बता देती हूँ, देखो जब हमारी आर्टरी, ये जो वेंट्रिकल्स हैं, ये दोनों वेंट्रिकल्स जब कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, इस टाइम पे इसको बोल रहे हैं हम सिस्टोल, यानी वेंट्रिकुलर सिस्टोल, कॉन्ट्रैक्शन को सिस्टोल वर्ड बोलते हैं, ठीक है। इस टाइम पर आर्टरी में, इस टाइम पे हम क्या चेक कर रहे हैं, ये पहली कंडीशन है, इस टाइम पे हम आर्टरी के अंदर प्रेशर चेक कर रहे हैं, प्रेशर इन आर्टरी, ब्लड प्रेशर इन आर्टरी, मतलब जब ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं उस टाइम पर आर्टरी में कितना प्रेशर है, वो अगर हम मेजर कर रहे हैं तो वो हमारा आना चाहिए 120 mmHg। मतलब जो साइक्लोमैनोमीटर है उसमें मरकरी लगी होती है, तो वो कितना ऊपर रेज कर रही है, इतना करना चाहिए। इससे ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा होगा तो बीपी हाई माना जाता है, हाइपरटेंशन बोल देते हैं। नॉर्मल इतना है, नॉर्मल वैल्यू में आपको बता रही हूँ, ठीक है। दूसरी कंडीशन क्या है, जब वेंट्रिकुलर
रिलैक्सेशन होता है, मतलब कि अब ब्लड ऊपर सारा जो है इन्होंने ट्रांसफर कर दिया, नाउ दे आर रिलैक्सिंग, जिसकी वजह से क्या होगा, दे विल अलाउ द ब्लड फ्रॉम दी अपर साइड टू दी लोअर साइड, मतलब आर्टरी जो है ड्रेन करेगा ब्लड दोबारा से, सेकेंड टाइम अब साइकिल चल रही है तो दोबारा से ब्लड आएगा वेंट्रिकल्स में। तो इस टाइम पर जब वो रिलैक्स जब कर रहा है, वेंट्रिकल्स कौन रिलैक्स कर रहा है, वेंट्रिकल्स, तो वेंट्रिकल्स जब रिलैक्स कर रहे हैं उस टाइम पर जब आर्टरी के अंदर, किसके अंदर, वेन्स नहीं बोल रहे, दोनों में हम आर्टरी में ही चेक कर रहे हैं, तो हम यहाँ पर रिलैक्सेशन को हम बोलते हैं डायस्टॉल। तो डायस्टॉल के दौरान जो बीपी आ रहा है, ब्लड प्रेशर इन वेन्स, ब्लड प्रेशर इन आर्टरीज, तो आर्टरी में जो ब्लड प्रेशर इस दौरान आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, कम से कम 80 ml, इससे ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, इससे ज़्यादा कम है तो बीपी लो हो जाएगा। तो ये हमारी नॉर्मल रेंज मानी जाती है। तो इसको हम कैसे लिख देते हैं, तो बीपी का फॉर्मूला हमारा बन जाता है सिस्टोलिक प्रेशर अपॉन में डायस्टोलिक प्रेशर, सिस्टोलिक प्रेशर अपॉन में डायस्टोलिक प्रेशर, और सिस्टोलिक प्रेशर मैंने आपको नॉर्मल रेंज बताई थी, दैट इज शुड बी 120 एंड दिस शुड बी 80। तो ये हमारा बीपी होता है नॉर्मल, दिस इज नॉर्मल बीपी। अब इससे वैल्यू ऊपर जा रही है, ये भी बहुत ज़्यादा ऊपर आ रही है, ठीक है। जब हम चेक कर रहे हैं कि भाई हमने सिस्टोल चेक किया, ब्लड प्रेशर आर्टरी में चेक किया, तो ये जा रहा है सपोज 180, 200, और ये 80 वाला भी आ रहा है 100, 120, तो इसको हाइपरटेंशन कहेंगे, बीपी हाई का प्रॉब्लम चल रहा है। और जब बहुत लो जा रहा है, जैसे ये चला गया 30, 40 में, 50 में, 60 में, और ये भी आ रहा है हमारा 100 में, 90 में, 80 में, तो इसको बीपी लो वाली कंडीशन कहेंगे। तो नॉर्मल रेंज इज दिस, ठीक है। हाई है तो ये भी इतना आना चाहिए, लो है इससे ज़्यादा ये लो नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका बीपी का बता दिया मैंने आपको, ठीक है। ब्लड साउंड का बता दिया मैंने आपको, हार्ट साउंड का, डबल सर्कुलेशन मैंने आपको बता दिया। तो मोस्टली टॉपिक्स मैंने कवर कर लिए। ब्लड के साथ साथ एक और फ्लूइड हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है, दैट इज लिम्फ। वाइट का कलरलेस बोलते हैं बेसिकली उसमें, क्योंकि उसमें ज़्यादातर WBC होते हैं। तो लिम्फ एक तरीके से वो ब्लड से ही ड्रेन आउट होता है, ब्लड से ही बनता है, बट उसके अंदर RBC नहीं होते। तो RBC को आप हटा दो, ब्लड में से RBC को माइनस कर दो, अब जो बचा हुआ है कंटेंट जैसे कि WBC प्लेटलेट्स होंगे उसके अंदर, ठीक है। तो वो जो लिक्विड है दैट इज कॉल्ड टिश्यू फ्लूइड या लिम्फ। उसके लिए हम शब्द क्या यूज करते हैं, टिश्यू फ्लूइड या फिर लिम्फ। और ये जो है लिम्फ कहाँ पे फ्लो करता है, इसकी भी अपनी वेसल्स होती है। जैसे ब्लड कहाँ फ्लो होता है, ब्लड वेसल्स के अंदर, तो लिम्फ होगा लिम्फेटिक वेसल्स के अंदर। तो लिम्फेटिक वेसल्स ट्यूब्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, उनके अंदर लिम्फ फ्लो होता है। और हमारे जो ऑर्गन्स होते हैं उनके चारों तरफ भी जो प्रेजेंट होता है, या टिश्यूज के चारों तरफ जो प्रेजेंट होता है उसको भी लिम्फ ही कहते हैं, टिश्यू फ्लूइड भी कहते हैं इसको, ठीक है। तो इनका मेजरली काम क्या हो गया, क्योंकि इसमें RBC तो है नहीं, WBC या प्लेटलेट से, तो मेनली इनका काम होता है इम्यून सिस्टम को वो करने में, बूस्ट करने में। तो इनका इम्यूनिटी में रोल प्ले करते हैं, ठीक है। इनका ज़्यादा मतलब और कोई रोल तो हम नहीं माने, तो इनका इम्यून सिस्टम में जर्म्स को पकड़ना, इन्फेक्शन को हटाना, ठीक है। तो ये पूरा टॉपिक आपका अब कंप्लीट हो चुका है, ट्रांसपोर्टेशन एंड ह्यूमन, ठीक है, ह्यूमन बीइंग्स।